मैं हूं तुलिका लुबाना। आज हम बेसन के बारे में बात करेंगे। बेसन एक बहुत ही हेल्दी प्रोटीन है। उसमें आप बेसन को नज़ला और ज़ुकाम के लिए यूज़ कर सकते हैं। आपको छींकें आ रही हैं, बहुत ज़्यादा ज़ुकाम हो रहा है, तो आप इमीडिएट 1 चम्मच देसी घी लें, उसमें 1 चम्मच बेसन डालें और बेसन डालने के बाद उसको थोड़ा सा भुने 2 मिनट तक, और उसमें एक कप के करीब दूध डालकर उसे उबाल लें और एक बेसन वाला दूध सा तैयार हो जाएगा, उबालकर उसे पी लें और गरम गरम ही पिएं। इसे आप दिन में 2 बार जरूर पी सकते हैं। इससे बहुत आराम मिलेगा आपकी चेस्ट की कंजेशन के लिए, बलगम हटाने में काम करेगा और आपके जुकाम को भी कम करेगा, छींकें भी कम हो जाएंगी। थैंक यू।